अरे भाई भाई भाई, इतने सारे गाड़ियों में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सा गाड़ी चोर चुरा कर ले जा रहा है। क्या बात कर रहे हो यार, ये तो बिल्कुल आसान है। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो चोर की गाड़ी तो खुद ही पहचान लोगे, यही गाड़ी चोरी की है। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो कचुम्बर बन गया।